हफ्ता हो गया, कभी हमारे बच्चे इधर भटक रहे, कभी इधर भटक रहे। हमारे बुजुर्ग है, बुढ़े ठहरे हुए भी भटकते फिर रहे हैं। ऊपर बारिश का टाइम है, कहाँ जाए भैया हम। अच्छा, तो इस इलाके में ये गोकुलपुरी वाले इलाके में आप कब से रह रहे थे? हमें 40-45 साल हो गए। 45 साल हो गए। हाँ, अब देखो हमारे शादी भी यहाँ होके आई, पोती पोते भी मेरे इतने बड़े बड़े हो रहे हैं, देवी देवते भी दमाई भी है, शादी भी सरकार अभी पुलिस ने क्या कार्रवाई की है? अभी तो कुछ भी नहीं की, डंडे उंडे लेके आ रहे हैं रोज रोज की दुरुस्ती कर रखी है हमारी। अच्छा।